कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं रेसिपी लेके आई हूँ। टी केक है लेकिन वो एप्पल जैम की फिलिंग के साथ बनेगा। इसके लिए मुझे क्या क्या चीज़ें चाहिए। 2 अंडे मैंने लिए, हाफ कप मैंने शुगर लिए, 180 ग्राम तकरीबन 1 कप भर के मैंने मैदा लिया है और इसमें 2 टीस्पून भर के मैंने बेकिंग पाउडर डाला है। हाफ कप मैंने ऑयल लिया है, हाफ कप 80 मिलीलीटर मुझे ऑयल चाहिए और हाफ कप मैंने मिल्क लिया है और 2 से 3 टेबल स्पून मैंने एप्पल जैम के लिए। चंद कतरे वनीला एसेंस के जाएंगे और चंद कतरे ही लेमन एसेंस के जाएंगे। चलिए अब हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एग को बीट करेंगे। हाफ कप ये मैंने शुगर घर में खुद ही पीसी हुई है, ये हाफ कप डालेंगे इसमें। मिक्स कर लेंगे ताकि ये उड़े ना। इसको अच्छे से बीट करेंगे जब तक ये हमारी शुगर डिज़ोल्व ना हो जाए। तीन ड्रॉप जो हैं हम इसमें वनीला एसेंस के ऐड करेंगे, लेमन एसेंस के ऐड करेंगे। अगर आपके पास लेमन एसेंस नहीं है तो आप फ्रेश लेमन भी डाल सकते हैं। 2-3 हाफ टी स्पून आप लेमन फ्रेश लेमन डाल लें, उसका जूस डाल लें। ये दरअसल डालने का मकसद ये होता है कि इससे अंडे की स्मेल ख़त्म हो जाती है। हाफ कप ये ऑयल का है, ये हम इसमें डाल देंगे। अब इसको बीट करते हैं हम। इसमें हम मिल्क, इसमें पानी डालेंगे, हाफ कप हम इसमें दूध का ऐड कर देंगे। इसको बीट करेंगे हम। ग्राम में 180 ग्राम था फ्लावर और 1 कप भर के था। इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। इस तरह का इसका मिक्सचर होना चाहिए, बिल्कुल ऐसे रिबन की तरह, बिल्कुल रिबन की तरह, जैसे रिबन होता है। अब मैंने 8 इंच लंबा मैंने पैन ले लिया, उसमें मैंने ऑयल लगाया था और उसके ऊपर फ्लावर डस्ट करके उसको मैंने कोट कर लिया। अब हम सबसे पहले थोड़ा सा इसमें हाफ इसमें डालेंगे अपना मिक्सर। और इसमें थोड़ा थोड़ा करके ये एप्पल का जैम डालते जाएंगे। आप इसमें कोई भी जैम डाल सकते हैं। आपके पास एप्रिकॉट का है, पाइनएप्पल का है, जिसका भी आपके पास जैम है वो आप यूज़ कर सकते हैं इसमें। ये रेसिपी आप बनाइएगा, बहुत ही मज़े की लगती है। ये केक बहुत मज़े का लगता है। ये एक दफ़ा आपने ज़रूर ट्राई करना है। इसके बाद आप बाकी का सारा मिक्सचर जो है हम इसके ऊपर डाल दें। ओवन मैंने पहले ही प्री हीट करने के लिए रख दिया है 180 डिग्री पर, और ये 20 से 25 मिनट के अंदर मैक्सिमम इसको लगेंगे 30 मिनट तक ये बेक हो जाएगा। तो थोड़ा सा टैप करेंगे।
चलिए अब इसको हम बेक करने के लिए रखते हैं। मैं इसको बेक करूँगी 25 मिनट्स के लिए। केक हमारा बेक हो चुका है, अब बस हम इसको निकालते हैं। ये देखिए कितना अच्छा राइस हुआ है, इसको हम निकाल लेंगे। चलिए टी केक हमारा जैम फिलिंग वाला तैयार है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। और मुझे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक करें, शेयर करें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।